Hello, this is the lecture number one of class 10 mathematics, and we are starting with the chapter polynomial. Lecture number one for the chapter polynomial. Now, in the first exercise, you have to find graphically how many zeros the given polynomial have. Now, what is the meaning of the zeros or the roots of the given polynomial? Now, if you write any polynomial, let us say px is equal to 2x plus 4. Now, what this mean? What is the zero of this polynomial? Zero of the polynomial is obtained by putting the px is equal to 0. Px is equal to 0 means if we let this px is equal to y, then the value of x you will get. Means when you draw the graph of this polynomial, the zero of the polynomial will be the point where y will be equal to 0, or the point where the polynomial meets the x-axis. So this is the main important point. The number of zeros of the polynomial, it is a linear polynomial, so it will have only one zero. If it is any quadratic polynomial, then it will have two zeros. Quadratic polynomial like this, the graph of any quadratic polynomial is like this parabolic graph. So the quadratic polynomial will how many zeros it will have? The zeros will be obtained graphically the number of times it intersects the x-axis, because on x-axis the px will be equal to 0 or y will be equal to 0. We obtain the zeros of the polynomial putting this equal to 0. Px equal to 0 means this always we let this is equal to y, that is y is equal to 0. Y is equal to 0 means x-axis. So the number of zeros of the polynomial is obtained by how many times is intersecting the x-axis. So this is a basic concept for the first exercise. It is very very easy. So how many zeros it will have? Now this is the polynomial in which x is equal to 0. It does not intersecting the x-axis. ये कहीं भी x-axis को meet नहीं कर रहा. इसका कोई भी zeros नहीं है. ये इक्वेशन हो सकती है. फॉर एग्जाम्पल लेट अस से वाई इज इक्वल टू थ्री. अगर ये पॉइंट थ्री हो गया तो यहाँ पर दिस इज वाई इज इक्वल टू थ्री का अगर ग्राफ बना लिया हमने, तो इट मीन्स इट इज नॉट इंटरसेक्टिंग एक्स एक्सेस. तो यहाँ पर तो एक्स है ही नहीं गई, तो इट मीन्स द नंबर ऑफ जीरोज ऑफ दिस विल बी जीरो. कोई भी जीरो नहीं है इसका. नाउ इट इज इंटरसेक्टिंग द एक्स एक्सेस एट टू पॉइंट, सो द नंबर ऑफ जीरोज दिस पॉलिनोमियल हैज टू. Now this graph is intersecting any curve, polynomial intersecting the x-axis at only one point. So this will have only one zero. This polynomial intersecting the x-axis at 1, 2, 3, 4. So it will have four zeros. Now this polynomial intersecting the x-axis at 3. So it means it has three zeros. Now this polynomial intersecting the x-axis at only one point. So it means that it have only one zero. Now this graph. Now ऐसा लग रहा है कि एक्स एक्सिस पे कहीं मीट नहीं कर रहा, बट इट विल इफ वी एक्सटेंड दिस इट विल इंटरसेक्ट द एक्स एक्सिस एट टू, देयरफॉर इट विल हैव टू जीरोस. थोड़ा कन्फ्यूजन है इसमें. ये तो कर्व है, लाइन कर्व को तो कहीं भी आगे एक्सटेंड कर सकते हैं. इसको एक्सटेंड करेंगे कहीं भी एक्स एक्सिस को मीट नहीं करेगा, और तो इसके जीरोज कितने हैं? केवल वन. ओनली इट विल हैव ओनली वन जीरोज. तो हाउ कैन वी फाइंड द जीरोज और द रूट्स और द सॉल्यूशन ऑफ अ पॉलिनोमियल ग्राफिकली? So the number of zeros will be the number of points it will intersect the x-axis. ये सबसे आसान तरीका है. Why it intersect the x-axis will be the zeros? Because if we draw the graph for this, we let this polynomial be y, और x-axis जब इसका solution निकालते हैं, we put y equal to zero and y will be zero on x-axis. So it means the number of zeros is obtained from the point where it intersect the x-axis. So this is a very very easy exercise. Now the next we have quadratic polynomial. We have quadratic polynomial. Now the quadratic polynomial means ax square plus bx plus c, where a will not be equal to zero. अगर a zero होगा तो ये आपका
टर्म खत्म हो जाएगी तो वो क्वाड्रेटिक नहीं रहेगा। तो क्वाड्रेटिक के लिए आपके पास ये एक्स स्क्वायर वाली टर्म जरूर होनी चाहिए। यू नो व्हाट इज अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इज दैट विच हैव द डिग्री टू। इसकी डिग्री टू है। डिग्री क्या होता है? हाईएस्ट पावर। अगर आपको ना पता हो, हाईएस्ट पावर को डिग्री बोलते हैं। तो इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री टू। नाउ यू हैव लर्न डन इन योर नाइन्थ क्लास दैट द नंबर ऑफ जीरोज ऑफ ए पॉलिनोमियल विल बी अकॉर्डिंग टू इट्स डिग्री। इफ द पॉलिनोमियल हैज वन डिग्री देन इट विल हैव ओनली वन जीरो। इफ इट इज हैव टू डिग्री इट विल हैव टू जीरोज। इफ इट विल हैव थ्री डिग्री देन इट विल हैव थ्री जीरोज। दैट विल बी द नंबर ऑफ जीरोज एज वी हैव डन इन द प्रीवियस एक्सरसाइज। ग्राफिकली आई हैव टोल्ड यू दैट दिस इज अ लीनियर पॉलिनोमियल। तो स्ट्रेट लाइन आया इसमें। लीनियर में इफ इट इज एक्स टू एक्स प्लस फोर, तो इसकी डिग्री कितनी है? इट इज डिग्री वन। तो इस डिग्री इज वन, हाईएस्ट पावर वन है। इक्वल टू जीरो रखोगे तो एक्स की वैल्यू वन ही आएगी। तो लीनियर का डिग्री जीरोज कितने होते हैं? ओनली वन। क्वाड्रेटिक के कितने होंगे? टू। जैसे एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस जीरो, तो इसके जीरोज टू आएंगे। जीरोज का मतलब होता है सॉल्यूशन, या जो एक्स की वैल्यू यहां पर निकल के आएगी। दैट इज नोन एज द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। सो रूट्स बोल दें, जीरोज बोल दें, या सॉल्यूशन बोल दें किसी भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, तो लेट हम ज्यादातर मानते हैं अल्फा बीटा आर द जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल। इस पॉलिनोमियल के जीरोज मान लें, जो दो एक्स की वैल्यू निकल के आएंगे किसी भी पॉलिनोमियल में क्वाड्रेटिक, उसको हम अल्फा बीटा मान लेते हैं। वी कॉल इट अ अल्फा बीटा। देन देयर इज अ रिलेशनशिप बिटवीन द सम ऑफ द जीरोज एंड द प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज। सम ऑफ द जीरोज का मतलब हो गया अल्फा प्लस बीटा। प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज का मतलब हो गया अल्फा इंटू बीटा। सो द सम ऑफ द जीरोज विल बी इक्वल टू माइनस बी अपॉन ए। माइनस बी अपॉन ए मीन्स ये बी और ये, माइनस बी अपॉन ए मीन्स माइनस कॉफिशियंट ऑफ एक्स अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। ऐसे माइनस बी अपॉन ए का मतलब होता है माइनस कॉफिशियंट ऑफ एक्स, एक्स का कॉफिशियंट है बी, और ए क्या होता है? कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। ये रिलेशनशिप होती है सम ऑफ द जीरोज एंड द वैल्यू कॉफिशियंट ऑफ एक्स एंड एक्स स्क्वायर। प्रोडक्ट द जीरोज क्या होता है? अल्फा इंटू बीटा, जिसको हम सी अपॉन ए करके निकाल सकते हैं। दिस इज सी अपॉन ए, कॉन्स्टेंट टर्म अपॉन कॉफिशियंट ऑफ ए एक्स स्क्वायर, कॉन्स्टेंट टर्म अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन द प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स एंड द कॉफिशियंट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ये लर्न करना है आपको। सम ऑफ द रूट्स माइनस बी अपॉन ए मतलब माइनस कॉफिशियंट ऑफ एक्स अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। अल्फा इनटू बीटा इज इक्वल टू सी अपॉन ए, दैट इज द प्रोडक्ट ऑफ द रूट विल बी इक्वल टू कॉन्स्टेंट अपॉन टर्म अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। नाउ दिस इज द रिलेशन व्हेन द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इज गिवन, यू कैन इजिली फाइंड द सम ऑफ द रूट्स एंड द प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। नाउ इफ अल्फा बीटा मीन्स रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इज गिवन, अगर किसी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोज आपको गिवन हैं, इफ इट इज गिवन, तो यू कैन फाइंड द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बाय यूजिंग दिस रिलेशन एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा प्लस बीटा इनटू एक्स प्लस अल्फा इनटू बीटा। मतलब सम ऑफ द रूट्स यहां पर सम ऑफ द जीरोज और अल्फा इनटू बीटा मींस प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। ऐसे लिख लीजिए या फिर ऐसे लिख लीजिए, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल विल बी एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ द रूट्स इनटू एक्स प्लस प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, या फिर ऐसे लिख लीजिए, ऐसे लिख लीजिए। सम का मतलब होता है अल्फा प्लस बीटा, प्रोडक्ट का मतलब होता है अल्फा इनटू बीटा। सो दिस इज द बेसिक कंसेप्ट फॉर द एक्सरसाइज 2.2। नाउ इन एक्सरसाइज 2.2 क्वेश्चन नंबर 1, अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इज गिवन। इन दिस इट बीइंग आस्क्ड इन ऑल द पार्ट्स ऑफ द क्वेश्चन नंबर 1 दैट यू शुड फर्स्ट फाइंड द जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल एंड फाइंड द रिलेशनशिप बिटवीन द सम ऑफ द जीरोज एंड द प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज। रिलेशनशिप ये है कि सम ऑफ द जीरोज माइनस बी अपॉन ए के इक्वल आना चाहिए, प्रोडक्ट ऑफ द जीरोज सी अपॉन ए के इक्वल। तो यू नो हाउ टू फाइंड द रूट्स ऑफ दिस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करके आप इसको फैक्टराइज करिए। मल्टीप्लाई करने पर माइनस एट, सब्ट्रैक्ट करने पर टू, तो फोर माइनस टू, इसको ब्रेक कर सकते हैं। ओपन द ब्रैकेट, माइनस फोर एक्स प्लस टू एक्स, तो इट विल बी एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू एक्स माइनस एट। फैक्टराइज करिए ये, तो इसके जो जीरोज आए वो माइनस प्लस फोर इक्वल टू जीरो रख करके अपने ओरली निकाल लेना। एक्स इक्वल टू फोर एंड एक्स इक्वल टू माइनस टू, जो एक्स की वैल्यूज होती हैं वही जीरोज होते हैं। तो एक्स इज इक्वल टू फोर और एक्स इक्वल टू माइनस टू, तो जीरोज क्या हो गए? फोर एंड माइनस टू। अब आपको रिलेशनशिप करके दिखानी है। सिंपल आपको क्या करना है, पहले सम ऑफ द जीरोज निकालना है। तो जीरोज आपके ये हैं, तो आप किसका सम करो? सम ऑफ द जीरोज क्या हो गया? इन दोनों को ऐड करो, टू आया, जो कि माइनस कॉफिशियंट ऑफ एक्स अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर के बराबर होता है। लास्ट में लिख देना है। तो सम ऑफ द जीरोज किसके इक्वल हो गया? माइनस कॉफिशियंट ऑफ एक्स अपॉन कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर।
ये रहा देखो, माइनस कोएफिशिएंट ऑफ एक्स कितना है, ये टू अपॉन ए कितना है वन, तो टू ही आ गया देखो, ये दिस इज टू इटसेल्फ। ठीक है, तो ये अपने आप बिना देखे लास्ट में लिख देना है, सम ऑफ द जीरोस निकालो, लास्ट में लिख दो माइनस कोएफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्वायर, प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस इन दोनों को मल्टीप्लाई करो कितना है माइनस एट, वो किसके माइनस एट क्या आएगा सी अपॉन ए होता है, तो माइनस एट अपॉन वन दैट इज माइनस एट, तो माइनस एट ही आ रहा है, तो आप क्या लिख देंगे दिस विल बी इक्वल टू कॉन्स्टेंट टर्म अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। तो सम ऑफ द जीरोस माइनस कोएफिशिएंट ऑफ एक्स अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आ गया, प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस कॉन्स्टेंट टर्म अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर आ गया। जीरोस आपने पहले निकाले लिए हैं, उनको एक बार ऐड कर लीजिए, माइनस बी अपॉन ए के इक्वल लीजिए, उनको मल्टीप्लाई कर लीजिए, उनको सी अपॉन ए, सी अपॉन ए का मतलब कॉन्स्टेंट टर्म अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। दिस इज द एक्सरसाइज 2.2 एंड वी हैव डन क्वेश्चन नंबर 1 फर्स्ट पार्ट। विल डू द रिमेनिंग क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट लेक्चर। थैंक यू।